हाँ बसंत पंचमी की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। आज दिन है 44वां 100 डेज ऑफ फोटोग्राफी का। आज हम बसंत पंचमी स्पेशल फ़ोटो शूट करेंगे, पीला पीला फ़ोटो शूट फूलों के साथ। तो ये हैं कुछ फ़ोटोज़। तो मैंने मम्मी की और अनुष्का की फ़ोटो खींची, राजा की भी खींची, और अपने फ़ोटो खींचने के लिए मैंने बुलाया संदीप को। संदीप ने कहा, हे भगवान माफ कर रहे मुझे। वो हम क्या तुम फोटोग्राफी छोड़ दो। बस यही है आज की स्टोरी। कल फिर मिलेंगे नए फ्रेम नए स्टोरी के साथ। आप कैप्चर करते रहें अलग अलग फ्रेम अलग अलग स्टोरी। बाय बाय।